फ्रेंड्स, माई सेल्फ नीरज भारद्वाज एंड आई एम हेयर टू डिस्कस अनदर कॉन्टिनेंट एंड द वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्टिनेंट वी आर गोइंग टू टेक टूडे. इट इज ऑल्सो नोन एज डार्क कॉन्टिनेंट. डार्क कॉन्टिनेंट बिकॉज मेनी ऑफ द पीपल इन द वर्ल्ड फॉर अ लॉन्ग ड्यूरेशन वी आर नॉट अवेयर अबाउट द पोटेंशियल दिस कॉन्टिनेंट हैज. However, when the people got to know about the potential, the mineral resources of this continent, so this continent was severely exploited by the colonial powers like the French, Portuguese, etc. So, आज जिस continent की हम बात करने जा रहे हैं, उस continent का नाम है Africa. You know that Africa is a continent and that is the second largest continent in the world. And you know that this continent is surrounded by Asia from one side and Europe from other side. तो जैसे कि हम हमेशा इस मैपिंग की शुरुआत करते हैं, we will learn about the peripheral water bodies and उसके बाद से हम धीरे धीरे enter करेंगे. लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि इस बार के फाइनल IAS के रिजल्ट्स आ चुके हैं और हमारे परफेक्शन IAS की स्टूडेंट गरिमा ने इसमें स्कोर किया है सेकंड रैंक. और ऑब्वियस सी बात है कि इस सक्सेस ने न सिर्फ हम लोगों को एंथुजियास्टिक बनाया है बल्कि आपको भी एक ज़्यादा जिम्मेदारी के साथ प्रिपरेशन करने की इंस्पिरेशन इसने ज़रूर दी होगी. आइए हम इसकी शुरुआत करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल लेटस draw the map of Africa. Once again, many of you have asked that how to start the mapping of Africa. Not a big deal. एक थोड़ा थोड़ा सा हम draw करते हैं जिससे कि हम बना सकते हैं. जैसे कि मैं करता हूँ, always I take this way, the left hand side of Africa. And then I come here. This way. I think that I am very close to the map of Africa. और आखिरी में यहाँ पे नीचे आप मेडागास्कर ऐड कर लीजिए. And thereafter थोड़ा सा इसके लेने के लिए, because here you know there is a famous Sinai Peninsula and that is part of Africa. Africa. और इससे थोड़ा सा ये रेफरेंस लेने के लिए आप ऐसे ले सकते हैं. And this is Saudi Arabia. ऊपर from the Italy to this way. And here it is Spain and Portugal and let it go. So this is Africa, dear friends. अब इस अफ्रीका में सबसे पहले we will talk about the water bodies. कि कौन कौन सी water bodies हैं जो इसके चारों तरफ से हैं. तो number one water body is there. Number one water body is there and this is here that we have to learn. Fine. Then here also we can go for to some adventure. Then here, thereafter here, and thereafter here, in this part, then one important here and other important here, and other important here. तीन चीज़ें हम इससे लेंगे और फिर हम यहाँ से ऐसे बाहर निकलेंगे. और एक और ये, अब इससे देखिए कि अफ्रीका के आपके लगभग सारे के सारे वो इम्पॉर्टेंट वाटर बॉडीज जो कि एग्जाम्स व्यू पॉइंट से इम्पॉर्टेंट हैं वो आ जाते हैं. अब लेट अस राइट द नेम एंड द नेम इज देयर. हियर इट इज मेडिटेरेनियन सी. हियर इट इज स्ट्रेट ऑफ Gibraltar. Here it is, this part here. So here we know that this is the Guinea coast, है ना, Guinea coast, and this is that region which is very important. Here it is Cape of Good Hope. Here it is Cape of Agulhas. Agulhas. Here it is Mozambique Channel.
Mozambique Channel. All right, here it is, a Strait of Bab el Mandeb. Bab el Mandeb. तो हमने क्या शुरू किया, मेडिटेरेनियन सी, फाइन, देयर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, देन द गिनी कोस्ट, देन द केप ऑफ गुड होप, केप ऑफ अगुलहास, मोजाम्बिक चैनल एंड देन द बाब एल मंदेव. अब इसके बाद से व्हेन वी आर एंटरिंग हेयर दिस साइड देन हेयर इट इज रेड सी, दिस वन इज हेयर गल्फ ऑफ सुएज. Gulf of Suez, all right, and then here it is Suez Canal. Suez Canal, and here it is Gulf of Aqaba. Gulf of Aqaba. तो ये जो बीच का जो एरिया है ना, this is called Sinai Peninsula. The central, this part is called Sinai Peninsula. And this is your Africa. अब इस तरफ जाएंगे तो Ionian Sea, Aegean Sea and thereafter the Black Sea and all in the Europe के mapping में हम देखेंगे. तो this is that part. Africa की peripheral body is this. Now, let us enter into this part, the inner part of Africa. So here the most important you can say the feature of Africa, in the sense that what is the most striking feature which attracts the examiners more, that is the desert, thereafter the rivers. और केवल अगर दो पार्ट हम अफ्रीका के करें कि इसके डेजर्ट्स कौन कौन से हैं, कहाँ पे हैं, और उसके बाद से कौन कौन से इसके रिवर्स हैं, तो हमारा एक इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ अफ्रीका इज इजीली डन. नाउ हेयर यू सी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डेजर्ट एरिया इज दिस वन देयर आफ्टर इट इज हेयर here and here. कितने deserts हमें करने हैं, 1, 2, 3, 4. This desert is actually largest desert in the world, and its name is Sahara Desert. Sahara Desert, and you know that it extends into multiple countries, और वो countries करने की आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन यदि आप करना ही चाहें तो आप कुछ formulas apply करके आप इसको कर सकते हैं, like Egypt, Libya, Algeria, Morocco, Western Sahara, Mauritania, Mali, Niger, Chad, Sudan, इस तरीके से आप करके इसको cover up कर सकते हैं. अब देखिए, this is Sahara. Now the second one is there, and that is here, and its name is Eastern Desert. And this Eastern Desert is there in which country? It is Egypt. So it is actually extension of Sahara in Egypt. Second one is here, and its name is Nubian Desert. And this Nubian Desert is there in the country name is Sudan. तो ऊपर के कितने डेजर्ट थे हमारे, तीन डेजर्ट्स थे. एक है सहारा डेजर्ट, मल्टीपल कंट्रीज में जाता है, बहुत परेशान होने की बात नहीं है, बिकॉज आई डोंट थिंक दैट दे वुड बी आस्किंग दैट सहारा डेजर्ट इज फाउंड इन विच कंट्री और नॉट इन फॉलोइंग कंट्रीज. तो ऑब्वियसली बात है कि इधर दे विल गिव यू सम सच ऑप्शन दैट द अदर कंट्रीज आर लोकेटेड हेयर दिस साइड, तो यू विल बी एबल टू आइडेंटिफाई, है ना. एंड वी विल डिस्कस अदर थिंग्स ऑल्सो अबाउट द अफ्रीका, देन यू विल गेट टू नो दैट हाउ टू कीप द नेम ऑफ द कंट्रीज इन योर मेमोरी, नीड नॉट टू वरी. जो ईस्टर्न डेजर्ट है, दिस ईस्टर्न डेजर्ट इज इंपॉर्टेंट बिकॉज इट इज इन इजिप्ट एंड द नूबियन डेजर्ट. नाउ कम हेयर,
तो हेयर टू डेजर्ट्स आई हैव गिवन हेयर इट्स नेम इज Namib Desert. Why is it important? Because the Namib Desert is there in the country and its name is Namibia. तो इसको तो आप नाम से भी याद रखेंगे. And Namib country, Namib Desert is in which country? तो answer is Namibia. And the second one is there. Its name is Kalahari Desert. And the Kalahari Desert is there in Botswana. है ना, इट इज़ लोकेटेड नेक्स्ट टू Namib. तो आपको याद भी रहेगा कि कालाहारी और ये जो डेजर्ट है ये दोनों आसपास में हैं एंड बोथ आर इम्पॉर्टेंट. एंड लेट मी टेल यू कि अफ्रीका से जो प्रोबेबिलिटी है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन लेने की यूपीएससी प्रीलिम्स एग्जामिनेशन या फिर बीपीएससी या यूपीपीसीएस में, दैट यू विल गेट फ्रॉम 1, 2, 3, 4. सहारा हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि ये अफ्रीका में है और मल्टीपल कंट्रीज में है. आपको कहां पर अप्लाई करना है? ईस्टर्न डेजर्ट पे. आपको कहां अप्लाई करना है? तो नूबियन पे एंड द कालाहारी एंड Namib डेजर्ट पे. ठीक, तो डेजर्ट पार्ट इज डन. नाउ लेट अस अप्लाई द रिवर्स. लेकिन इन रिवर्स से पहले हमें क्या करना है कि हमें कर लेने हैं लेक्स, क्योंकि ये लेक्स ही वो जगह है जहां से कि क्या स्टार्ट होगा, हमारी रिवर्स निकलेंगी. तो नंबर वन लेक इज देयर, नंबर वन लेक इज देयर, दैट इज हेयर. अफ्रीका का ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, दिस देन दिस देन दिस. तो ये है इंपॉर्टेंट लेक्स. ऑलराइट, आई विल गिव यू द नेम्स ऑल्सो. लेकिन इससे पहले आप समझिए कि इन लेक्स के बारे में हम करेंगे. तो लेक नंबर वन इज देयर एंड दैट इज द मोस्ट फेमस वन एंड आई होप दैट यू आर राइटिंग ऑल्सो. तो नंबर वन इज देयर हेयर दिस पार्ट एंड इट्स नेम इज लेक विक्टोरिया. लेक विक्टोरिया, ऑलराइट. दिस लेक विक्टोरिया इज लोकेटेड ऑन द इक्वेटर. दिमाग में रखिएगा, मेनी अ टाइम्स दे हैव आस्क्ड, इट इज लोकेटेड ऑन द इक्वेटर. नेम इज लेक विक्टोरिया. सेकेंड इंपॉर्टेंट नेम इज देयर एंड इट्स नेम इज लेक टाना. लेक टाना एंड दैट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. वाई इंपॉर्टेंट, आई विल टेल यू वेरी सून. तो इट इज द लेक टाना. देयर आफ्टर द अदर लेक इज देयर एंड इट्स नेम इज लेक नासिर. लेक नासिर, अगर आपने पढ़ा है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, तो लेक सॉरी नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट विच वॉज प्रोपोगेटेड बाई पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनिशिएटेड बाई पंडित जवाहरलाल नेहरू. तो उनके साथ में एक और बंदा और भी था, कुछ और बंदे थे, जैसे कि इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट थे सुकर्नो, वैसे ही घाना के प्रेसिडेंट थे, वैसे ही आपके पास यूगोस्लाविया के थे मार्शल टीटो, और इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे, उनका नाम था नासिर. तो ये नासिर लेक इज अ मैन मेड लेक. इट इज बिल्ट अपॉन द नाइल रिवर एंड इट इज वॉज नेम्ड आफ्टर हिम. जैसे हमने इंडिया में गांधी सागर बनाया है, जवाहर सागर बनाया है, जो डैम्स हैं हमारी इस पे चंबल रिवर पे, तो जो दीज नेम्स हैव बीन गिवन आउट ऑफ रिस्पेक्ट, तो सिमिलरली दे हैव गिवन रिस्पेक्ट टू द प्रेसिडेंट एंड इट इज लेक नासिर. ऑलराइट, नाउ यहाँ पे दिस वन इज द लेक चैड. इट इज अ वेरी फेमस लेक एंड दैट इज इन द डेजर्ट एरिया. लेक चैड, Here it is, Lake Volta. And Lake Volta is one of the largest man-made lake in the world. Lake Volta is one of the largest man-made lake in the world. Thereafter, this is Lake Tanganyika. Lake Tanganyika. And here it is Lake Malawi. All right? हो गई सारी की सारी लेक्स. नीचे से चलते हैं एक बार. लेक मलावी, लेक टंगानिका, लेक विक्टोरिया, लेक टाना, लेक नासर, लेक चैड और लेक वोल्टा. आई होप इट इज नॉट डिफिकल्ट एट ऑल, है ना. हम धीरे धीरे इसको कर सकते हैं. आप कैसे प्रैक्टिस करेंगे? आप एक बार लेंगे पेरिफेरल वाटर बॉडी, फिर लेंगे आप डेजर्ट्स, फिर आप आएंगे लेक्स. वन बाई वन आप करेंगे, देन इट विल बी वेरी इजी टू मग अप. तो दीज आर द लेक्स. अब इस पे हम रिवर्स फिट कर सकते हैं इजीली. एंड द रिवर्स इफ वी हैव टू फिट,
if we have to fit, then here you can find, let me find suitable color for the reverse, because most of the colors I have already used. So I think that the this one would be, no, this one would be better. So here it is the reverb. देखिए, these few lines I have drawn and the reverse of Africa is done, है ना? बहुत ही आसान है, इसलिए आप इसको बस धीरे धीरे आपने करना है. अब देखिए यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है, this one is this is Lake Victoria and from Lake Victoria which is originating, तो that is White Nile. And from near Lake Tana, other one is coming and that is Blue Nile. All right, Blue Nile and White Nile, when they converse together, so this is the place and its name is Khartoum. And that is capital of Sudan. All right, और उसके बाद से ये चली जाती है ऊपर और यहाँ जाके ये Nile Delta बनाती है. Nile River is the longest river in the world. You can note down, Nile River is the longest river in the world. Thereafter, जो दूसरी river आपके पास आती है, this one, its name is Niger River. Fine. और इसी पर है Lake Volta. This one is here, its name is Zaire River or Congo River. And note down, Zaire or the Congo River is the river which cuts equator twice. ये दो बार इक्वेटर को कट करती है. मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम दे हैव आस्क्ड द क्वेश्चन व्हिच रिवर कट्स इक्वेटर ट्वाइस, तो दिस रिवर कट्स इक्वेटर ट्वाइस. देयर आफ्टर हेयर इट इज अ रिवर एंड इट्स नेम इज जाम्बेजी. एंड दिस जाम्बेजी रिवर, ऑन दिस जाम्बेजी रिवर देयर इज अ फेमस वाटरफॉल एंड इट्स नेम इज विक्टोरिया वाटरफॉल एंड दैट इज लार्जेस्ट वाटरफॉल इन द वर्ल्ड. लार्जेस्ट वाटरफॉल इन द वर्ल्ड विक्टोरिया फॉल, है ना? मेनी अ टाइम्स दे हैव आस्क्ड दिस क्वेश्चन इन यूपीएससी एंड बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन एंड यूपीपीसीएस. तो देयर दिस इज जाम्बेजी रिवर. दिस रेड रिवर इज देयर एंड दिस इज एक्चुअली अ ओकावांगो रिवर. Okavango River, and this Okavango River drains into the Kalahari Desert. This is Kalahari Desert, and here it forms its famous SWAM, UPSC prelims 2016. Okavango SWAM, और इसी Okavango SWAM पे they have asked the question. Okavango SWAM, तो by Okavango River, and the country is Botswana. All right. तो केवल यही features आपने करने हैं. If we once again help you to revise, in Africa we have to do water outside. Thereafter deserts. Deserts, thereafter lakes, and then rivers, and your Africa is done. Because mountains, when if you have to talk about the mountains na, so mountains is only one famous and its name is Atlas. That's it. And that everyone knows, because in the theory of plate tectonics also we have learned that how the African plate is converging against the Eurasian plate, and the Alps that side and Atlas this side is formed. So simple. Other important fact is that Gibraltar is there between here it is Morocco and here it is Spain.
So these are those minor points that you have to keep in your memory, and your Africa is done. So I hope that you enjoyed this session, and this Africa mapping is in the continuation of the other continental maps that we have already done. In the next video, we will come with a fresh continent. Rest assured and keep learning. Thank you very much. Bye bye.